ये जो कॉन्वर्सेशन है ये है अबाउट चेंजिंग हैट्स. तो आई फील इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ डायरेक्टर टू चेंज हैट्स, क्योंकि डायरेक्टर को हर हैट पहनना पड़ता है, चाहे वो प्रोड्यूसर के सामने पिच करना होता है अपनी फिल्म के लिए, फाइनेंस के लिए, या एक्टर को पिच करना होता है अपनी स्क्रिप्ट के लिए, या म्यूज़िक डायरेक्टर को समझाना होता है कि उसे कैसा म्यूज़िक चाहिए, आर्ट डायरेक्टर को बताना है कौन सा सेट चाहिए. तो अ डायरेक्टर हैज़ टू वेयर मेनी हैट्स. इट्स नॉट पॉसिबल दैट यू कैन बी अ डायरेक्टर नॉट वेयर मेनी हैट्स. सो दैट्स द कॉन्वर्सेशन वी आर हैविंग. एंड एज फार एज द फेस्टिवल इज कंसर्न, आई एम नॉट वेरी क्लूड इन एग्जैक्टली व्हाट्स हैपनिंग इन द फेस्टिवल, बट आई थिंक इट्स अ वेरी गुड थिंग दैट वट एवर आई एम सीइंग सो फार, वट एवर डिफरेंट सेशंस आई एम सीइंग, कि ऐसे चीज़ें हो रही हैं. एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर aspiring filmmakers and potential filmmakers to come and interact on one platform. So it's a very good thing that they're doing this festival. Jaisa ki aapne bataya ki director ko hero sari cheeze par dhyan rakhna padta hai, music kis tarah ka hai, sari cheeze par kuch tips dene wale students ko ya unke zariye apne conversation ke zariye ki jo direction line mein aana chahte hain khaas karke unhe kuch tips denge aap. वेल एक्चुअली स्टूडेंट तो स्टूडेंट को हमेशा स्टूडेंट रहना चाहिए. मैं आज भी स्टूडेंट हूँ. हम मरते दम तक सिनेमा के स्टूडेंट रहेंगे, क्योंकि सिनेमा कीप्स चेंजिंग, कीप्स इवॉल्विंग, वी कीप चेंजिंग, वी कीप इवॉल्विंग, एंड सिनेमा इज जस्ट अ रिफ्लेक्शन ऑफ अस एंड आवर थॉट्स. सो वी हैव टू कीप बींग अ स्टूडेंट. सो आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप दैट आई कैन गिव एनी वन इज दैट कंटिन्यू बींग अ स्टूडेंट. एंड द अदर इंपॉर्टेंट टिप दैट आई कैन गिव इज दैट आउट ऑफ एवरी one filmmaker that makes it, there must be like millions who don't make it. So, but the time you give up is probably the time when, just the next day is when you might have got your, the time you give up might just be the time when the next day or the next hour or the next minute was when you would get your break. So you can never give up. Although the success rate is very, very low, there is possibly no industry with that much lower success rate than we have in cinema, but phir bhi hum log aate hain. Kyun aate hain? Kyunki hamare paas ek dream hota hai, aur ye dream paiso ka nahi hota hai, ye kuch karne ka hota hai. So you can't give up that dream whatever may happen. Because sir, cinema mein hum har samay kuch na kuch changes hote rehte hain. Kya changes dekhna chahte hain aap as an director, as an filmmaker, ki kis tarah ka jo changes ho raha hai ya kis tarah ke changes hone chahiye? Well, I think the change keeps happening. So when one change is happening, we are happy that ek taraf that ek kism ka change ho raha hai. Jaise aajkal ek acha trend hai ki kahaniyan jo hain, jo achhi kahaniyan hain, wo chal rahi hain. Aur sabse ajeeb baat ye hai ki mujhe ye bolna padta hai ki aajkal trend hai achhi kahaniyon ka. I mean, ye kitna ajeeb sentence hai. Trend hamesha achhi kahaniyon ka hi hona chahiye. To I think ye ek cheez hai jo story pe hamesha dhyan dena chahiye. Proposals pe nahi. And filmmaking is all about an expression of a thought and an idea that somebody has. So fearlessly one should keep doing that. Aur changes to aate rehte hain, but story aur content pe change kabhi hona nahi chahiye. That should keep on evolving and going on happening naturally. Filhal mein kai sare film dekh bhi rahe hain, kitne bhi bade artist hain, lekin agar content acha nahi to film. But wo hamesha hota hai, ye aaj ka trend nahi hai. Aisi bahut si kam filmein hongi jahan par जो सिर्फ आर्टिस्ट की वजह से चलती हैं. ऐसे ऐसा नहीं है कि नहीं चलती हैं, चलती हैं. हमारे इतने बड़े स्टार्स हैं कि वो अपने बलबूते पर ही फिल्म चला सकते हैं, लेकिन वो एक दो बार ही होता है, वो हमेशा नहीं होता है. वो एक दो बार उनके बलबूते पर ही फिल्म चल जाती है. एक आखिरी सवाल सर चाहते हैं, देखिए अपकमिंग मुझे वह धमाका मैं नहीं कर सकता. मैं तो सिर्फ फिल्म बना सकता हूँ. धमाका ऑडियंस करती है अगर उनको फिल्म अच्छी लगती है. मैंने हाल ही में तेलुगू में एक फिल्म बनाई है तमन्ना भाटिया और संदीप किशन के साथ, और लोगों को ये अजीब लगा कि मैंने तेलुगू में कैसे फिल्म बनाई. तो मेरा उनके लिए सिर्फ ये जवाब है कि प्रभु देवा और मुर्गदॉस ये सब तमिल तेलुगु से आके हिंदी में फिल्म बना सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं जाके तेलुगु में फिल्म बना सकता. तो बस दैट्स इट, जस्ट कीप एक्सपेरिमेंटिंग, कीप हैविंग फन. सर एज कम्पेयर जो पुराने एक्टर्स थे उनके कंपेयर में न्यू जो न्यूकमर एक्टर्स हैं उनमें कितना चेंज लगा सर? ऐसे कंपेयर करना फेयर नहीं होता है, क्योंकि लोग बदलते हैं, स्टाइल्स बदलते हैं, सब कुछ बदलता है. तो यू कांट कंपेयर दिलीप कुमार टू एन आमिर खान, एंड यू कांट कंपेयर आमिर खान टू अ वरुण धवन. बिहेवियर, टाइम पे आना, टाइमिंग शेड्यूल एंड
ज़्यादातर लोग टाइम पर ही आते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि लोग टाइम पर नहीं आते, और ये टाइम पर आना नहीं है जाना, दीज आर ऑल गॉसिप थिंग्स है। मंगल जी, सबसे पहले तो जाना चाहिए जगिंग हैक्स का कन्वर्सेशन आप करने वाले हैं, आप बताइए कि कितने एक्साइटेड हैं आज के इस वीक को लेके, इस फेस्टिवल को लेके। मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी एक जब उत्सव मनाया जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि उसका एक बहुत ही पॉजिटिव सा ऐसा एक फील होता है, जहाँ पर एक नए लोग होते हैं, जो नई पीढ़ी होती है, जो थोड़े सीनियर्स को सुनना चाहती है। और जहाँ तक जगलिंग हैट्स का सवाल है, मुझे ऐसा लगता है कि आप आते हो बशर्ते, ऐसे कई लोग हैं जो एक एक्टर बनने आए, फिर डायरेक्टर बने, कुछ राइटर बने, तो हम भी अपनी निजी यात्रा में एक्टर बतौर आए, लेकिन उसके बाद लिखना शुरू कर दिया, फिर डायरेक्शन किया और कुछ प्रोड्यूस किया, और ज़्यादा समय थिएटर में बिताया। तो ऐसे में जब आज बुलाया जाता है तो आपको ऐसा लगता है कि कोई आपको समेट रहा हो और वो आपसे कह रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी के बारे में बताओ। तो बस ऐसा लग रहा है आज क्या जगलिंग हैट से, तो पता चलेगा कब कहाँ हैट कौन सी बदली गई। क्योंकि आप मल्टी टैलेंटेड माने जाते हैं, क्या कुछ टिप्स देने वाले अगर किसी की इच्छा है डायरेक्शन में जाने की, किसी की इच्छा है थिएटर करने की, कोई एक्टिंग करना चाहता है, क्या कुछ टिप्स देने वाले आप बच्चों को, स्टूडेंट्स अपनी तरफ? मुझे लगता है कि हर एक जो आपका एक अंग है, जिसे हम कहते हैं कि स्पॉट में आने वाला अंग जिसे हम कहते हैं, तो वो किसी न किसी के साथ जुड़ा हुआ है। अगर एक्टर है तो अगर वो एक्टर लिख रहा है तो लिखने वाले को फ़ायदा होता है कि वो एक्टर है, क्योंकि वो उसका रिदम जानता है। एक्टर का एक माइंड जो होता है, कैरेक्टर का माइंड, हो सकता है राइटर लिखे लेकिन उसकी जो आवाज़ है वो मेरे ख्याल से एक एक्टर होने की वजह से उसको राइटर को मदद कर सकती है। और जब राइटर लिखता है तो हो सकता है उसके भीतर एक डायरेक्टर छुपा हो जो उसे कहता है कि ये सीन कहाँ ख़त्म होना चाहिए, किस ड्रामेटिक वे में ख़त्म होना चाहिए, और फिर राइटर डायरेक्टर मिलके मेरे ख्याल से एक ऐसे एक्टर की तलाश में होते हैं जो लिखा हुआ है वो लोगों तक पहुंचाने में कामयाब हो। ढेर सारे सिनेमा में चेंजेस भी आ रहे हैं, और कल का भी एक सेशन था कि चेंजेस का भी एक सेशन था, बॉलीवुड चेंज, आप बताइए कि आपके अनुसार क्या चेंज होना चाहिए फिल्म इंडस्ट्री में? हो रहा है, हो ही होगा ही। मुझे बताइए, आज जब अगर बड़े से बड़ा प्रोडक्शन आज वेब सीरीज बना रहा है तो बदल तो हो ही गया। मुझे ऐसा लगता है कि टेलीविज़न से हम कम्पीट कर रहे थे, मुझे लगता है अब वेब सीरीज़ से कम्पीट करना पड़ेगा, क्योंकि वेब सीरीज़ में अब सारी जो कहानियाँ जो आपको एक बड़ी मतलब एक फिल्म में बताई नहीं जा सकती थी, वो हो सकता है 10 एपिसोड के एक सीज़न में बताई जाए आपको। तो बदल तो अनिवार्य है, और परिवर्तन अगर संसार का नियम है तो मुझे लगता है बॉलीवुड उसको अपवाद कैसे हो सकता है। स्टूडेंट्स को कुछ कहने वाले हैं, क्योंकि आपको हम देखते हैं एक सुपरस्टार या एकदम बड़े बड़े प्रोडक्शन की आप फिल्में भी करते हैं, और आप छोटे बजट की भी फिल्में करते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स कुछ ऐसे होते हैं जो कि कहते हैं कि नहीं, हम सिर्फ और सिर्फ शाहरुख खान के साथ, सलमान खान के साथ काम करने के लिए ही आए हैं, उनके साथ ही काम करेंगे। तो ऐसे बच्चों को कुछ टिप्स देंगे, क्योंकि ऐसे कुछ सवाल भी लोग पूछते हैं कि अरे मुझे शाहरुख खान के साथ काम करने का मौका मिलता, तो आपको इन सारी चीज़ों से भली भांति? पहली बात तो ये है कि देखिए, हर दौर का अपना एक शाहरुख खान होता है, जैसे बच्चन साहब तो आज भी है, वो बात अलग है, लेकिन बहुत कम बार ऐसे होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि पहले तो जो यंग जनरेशन है उन्होंने अपना भी शाहरुख खान ढूंढना चाहिए, हो सकता है वो खुद ही हो। फिर दूसरी बात ये है कि तलाशने से यार हमारे तय करने से कुछ होता नहीं है, एक आप सोचते हो और एक दुनिया सोचती है, तो दो वर्ल्ड साइमल्टेनियसली चलते रहते हैं, तो उसके बीच समन्वय कब होगा, दोनों सब साथ में कहाँ आएंगे, वो अपनी जगह है। लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है लोगों ने समय के साथ रहना चाहिए और रोज़ काम करना चाहिए, जो हाथ में लग जाए वो तुम्हारा। थैंक यू सो मच अनुपमा जी। जी हाँ, बहुत अच्छा है, क्योंकि इतने एक्चुअली मैं पिछले साल भी यहाँ पर एक स्पीकर थी इंडिया फिल्म प्रोजेक्ट में, और ऑनेस्टली मुझे इतना नहीं पता था। उन्होंने कहा कि आप आइए हमारे साथ एक कॉन्वर्सेशन कीजिए, तो मैंने कहा हाँ ठीक है, एंड आई वाज सो सरप्राइज, इतने लोग थे, हज़ारों यंग फिल्म मेकर्स बैठे हुए थे ऑडियंस में, और आई थिंक जो सबसे एक्साइटिंग चीज़ है वो एक एनर्जी जो होती है ना, कि इतना पैशन है कमरे में, इतना सबको कुछ करना है, जो जो आई थिंक
यूथ का जो एक से एक्साइटमेंट होता है वो दैट यू कैन रियली फील हियर. सो आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर. जी मैं एक्चुअली आई हूँ, मैं बात करूँगी फिल्म कंपेनियन के बारे में. फिल्म कंपेनियन मेरा जो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म जो हम अब 3.5 साल से कर रहे हैं, और मैं एक ट्रेडिशनल जर्नलिस्ट हूँ. मेरी शुरुआत तो प्रिंट मीडिया में हुई थी, उसके बाद मैंने टेलीविज़न किया है, उसके बाद 3 साल पहले मैं डिजिटल मीडियम में आई हूँ. और सो इसलिए मेरे लिए बहुत ही सॉर्ट ऑफ स्टीप लर्निंग कर्व था, क्योंकि मैं पैदा मतलब जब मैं बड़ी हो रही थी तो कुछ था ही नहीं, कोई फेसबुक नहीं थी, कोई इंस्टाग्राम नहीं था. तो फॉर मी इट्स बिन लर्निंग एवरीथिंग, बट इट्स बिन वेरी एक्साइटिंग, क्योंकि डिजिटल पे जो बाउंड्रीज होती हैं प्रिंट या टेलीविज़न में वो है ही नहीं. मतलब आपको जितना लंबा लिखना है, जितना छोटा लिखना है, और ऑडियंस बेस्ट थिंग ये है कि ऑडियंस का जो रिस्पांस है वो इमीडिएट होता है. जब कोई बात अच्छी नहीं लगती तो वो भी इंस्टेंट होती है, कुछ जब अच्छी लगती है वो भी फीडबैक इंस्टेंट होता है. तो जो ये जर्नी है मेरी फ्रॉम अ ट्रेडिशनल जर्नलिस्ट बिकमिंग अ डिजिटल जर्नलिस्ट, उसके बारे में मैं बात करने वाली हूँ. हाँ नहीं, बहुत एक्साइटिंग है, क्योंकि इतने लोग देखिए जो फीचर फिल्म मेकिंग होती है वो बहुत बहुत एक्सपेंसिव काम है, और इतने लोग हैं, इतना यंग टैलेंट है जिनको कभी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती नहीं है, क्योंकि इतनी महंगी है, कौन देगा? फिर आप वही 4 स्टार्स हैं जिनके पीछे आप भाग रहे हो, वही फिर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है जिसमें स्टार्स की ज़रूरत है, नहीं तो फिर थिएटर में कौन आएगा? तो इस सब से अलग होकर आप बात कर सकते हैं डायरेक्टली अपनी ऑडियंस से, वो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है. और ऑल्सो अब आई थिंक इवन जो मेन स्ट्रीम फिल्म इंडस्ट्री है वो रिकग्नाइज़ कर रही है कि ये डिजिटल कितना इम्पोर्टेंट है. अब अगर आप देखें नेटफ्लिक्स पर सैफ अली खान जैसे बड़े हीरो अब वेब सीरीज वेब ओरिजिनल कर रहे हैं. सो आई थिंक इट इज़ द फ्यूचर. मतलब मैं बनाऊं? नहीं नहीं, मैं फिल्में नहीं बना सकती. ऐसा कोई प्लानिंग नहीं, मैं फिल्में नहीं बनाती. मैं सिर्फ फिल्में देखती हूँ और फिल्मों के ऊपर यू नो अपने विचार देती हूँ. नहीं नहीं, अब मुझे लगता है मेरे में वो टैलेंट है ही नहीं. तो मैं सिर्फ वो मैं मेरे हस्बैंड हंस के कहते हैं तो कि तुम तो बुराई करने के पैसे लेती हो, लेकिन आई डोंट थिंक कि मैं फिल्म बना सकती हूँ. ओके, थैंक यू. You know, I feel that this is the first time I've come for India Film Project, and though I was always aware of it for so many years, how they started in Ahmedabad and then moved to Mumbai. But the enormity with which they have now come in this year is something that is unbelievable, and I got so fascinated with how they are managing not only within India now, they're also doing internationally, and how they're focusing on content creation through such a mass participation. I find that fascinating. I also think that it somewhere legitimizes a small art form like wedding videos also. Yeah. Because earlier wedding videos did not have that that standing. But today when you look at it, it's actually filmmakers making those videos. They are made with such great cinematic value. It's almost like a film. You know, the couple and the families and everything. So IFP, when I see them acknowledging even those videos, it's a lovely thing because you're embracing a new form. It's a new art form. You're embracing short films. Yeah. You're embracing, I think, web series also. Right. So it's fantastic, and I'm very happy to be here. I was participating in the talk in an interview with Mega, the talk shop.
with Megha, and I thought Megha was fabulous. The conversation was really interesting. Yeah. In fact, you know, there it was, you raised like two very interesting points. One of them was like, you know, when you because you always experiment with subject, right? Yeah, yeah. But do you think that, you know, because so far, whatever you have delivered, it's mostly like larger than life, right? And right. People mostly appreciate that. Hmm. So when you think about experimenting on something, do you not look at the smaller subject, or do you always look for a big canvas film, like the canvas wise, you know what I'm trying to say, right? Yeah, like, yeah. Most of, yeah. Yeah. No, I'm not always looking for something to do on a big scale. You know, for me, it's the story. So if the story connects, then I don't mind going out and trying to make that as a film. So if you look at After Lagan, I made a Swades, because that story interested me. The canvas was, again, the cinematography, the canvas, yeah, the nature, you include every single thing in a big canvas. All your films are big canvas films. That's why I was just trying to figure out that if you have that intention. Someday I'd like to make a film which is, you know, shot in 45 days, one location, one indie film. And but the story has to inspire you. That story has to make me think, oh my God, I have to make this, you know. Right. So I'm a great lover of the independent cinema. I think there are so many stories that need to be told and are being told now. Mm-hmm. And so many biopics. I used to be fascinated with biopics, and I never thought that India will set up so much. When I'm saying India, I mean the entire audiences, because without the audience's support, we cannot make these biopics. Sure. So a lot of films are working, which are very differently made. The cinematic idiom is different. The treatment of the story. And now India Film Project is trying to take that movement a step ahead. Right. Which I think is great. So I really appreciate Ritam Bhatnagar. Because he's single-handedly done it. I know how small he started. And I myself, I couldn't go to him twice in Ahmedabad. Twice or thrice. I don't know how many times he told me. And each year I was doing something or the other. So finally I'm here today. Yeah, yeah. Sir, I have two more questions. One is that you were talking about biopic, right? If I ask you to choose two subject, two personality to do biopic on, who are they would be? And another thing is that, sir, you were talking about, you know, telling a story in like short films you are talking about. Yeah, yeah. And you said that you love independent films, indie kind of guerrilla shooting style and all of that. None of your film looks like that, though. Yeah, because I haven't done that. Films. No, I haven't done that. But do you think telling a story in 3 hours is more challenging with songs and, you know, kind of creating more cinematic moment, or, you know, telling a story, managing the same intensity within 5 to 10 minutes? No, I think it's, again, it's script driven. That question is more script and more related to budget. Yes. Because how you're going to blend the two, where your ambition is to tell the story, but also the business aspect of it. Mm. How are you going to tackle that? Because you can make a 1 crore film or a 2 crore film and still have no success. That means you've lost 2 crores. Mm. Or you might make a 100 crore film and it might just break even. So there is no predictability here for the form. So I have respect for even the small film that is made in a 1.5 crore and does 2 crores, that's a 50 lakh plus, it's a great like jump. 50% jump. Yeah, yeah. So I think it's about the script and related to budget. Yeah, and the biopic, that my question was like two personality, if I'll ask you to choose from, maybe one from history. I think 20 years from now, I'll make one on Ritam Bhatnagar. That is like too realistic and interesting story to be known for. If I ask you, Actually, good question. I haven't thought about anybody in particular to make any, a biopic on yet. Your inspiration, your any filmmaker, any actor, any personality who inspired you to tell story. No, I recently acquired a book called My Name Is Gauhar Jaan by Vikram Sampath, who is the first lady to have recorded for the Gramophone Company of India. She's a great singer of a forgotten era. So I think that's a lovely book, and that's an inspiring book. You were saying, I'm so tempted and I want to watch the film. You make a film, right? Yeah. That? You're going to do that, right? Okay. Yeah, thank you.